नमस्कार दोस्तों। सुबह सुबह अभी मैं एक मोटर की कंप्लेन चेकिंग करने आया था। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी दुकान जो है तो घर से कुछ दूर पर है, और जो गांव घर की कंप्लेन रहती हैं तो सुबह सुबह ही चेक करना पड़ता है। मोटर में समस्या ये है कि मोटर को जब चालू कर रहे हैं कम पानी दे रही है, मोटर चालू हो रही है कम पानी दे रही है, कैपेसिटर उसका जो है गन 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 की आवाज़ करता है। मोटर डायरेक्ट चल रही है, स्टार्टर से नहीं चल रही है। मोटर को कैपेसिटर लगा करके चला रहे हैं, और जैसे ही चालू करते हैं तो कैपेसिटर झन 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 गन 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 की आवाज़ करने लगता है। उसके जो तार हैं गर्म होने लगते हैं, और जो जॉइंट हैं बार बार जल जाते हैं। यदि आपकी मोटर ऐसी दिक्कत कर रही है या फिर किसी के भी साथ ऐसी समस्या आ रही है तो आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखें, आपको समस्या का समाधान मिल सकता है। तो दिक्कत ये बनी रहती है कि जैसे कस्टमर चालू करते हैं तो कुछ टाइम बाद वायर इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है कि जॉइंट जल जाते हैं। उनको ये लगता है कि अभी हमारी मोटर जल जाएगी, तो वो फ़ोन किए हमको, बोले कि इस तरह से समस्या है, उसको थोड़ा सा चेक कर दीजिए। तो ऐसी समस्या तो बहुत प्रकार से आती है। मोटर में दिक्कत रहती है, वायर में शॉर्ट रहता है, कैपेसिटर के वायर सट जाते हैं तो आती है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस मोटर में क्या समस्या है। सबसे ज़्यादा ऐसी समस्या आती है कि वायर जब आपस में कहीं पर सट जाते हैं तब कैपेसिटर में गनगनाहट की आवाज़ आने लगती है, और वो जॉइंट इसके बार बार जलेंगे, तार गर्म होंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम देखते हैं कि आखिर मोटर में क्या समस्या है कि हम वहाँ पर पहुँच चुके हैं जहाँ से मोटर को चालू किया जाता है। ये देखिए, कैपेसिटर लगा करके मोटर को चालू करते हैं। इसका स्टार्टर नहीं है, मोटर को डायरेक्ट चला रहे हैं। इसकी कटिया फंसा लेते हैं। देखिए, जैसे स्पार्क पहले करता था, मोटर को चालू करते थे, उसी तरह से स्पार्क हो रहा है। इस तरह से तो बहुत डर लगता है दोस्तों, कहीं करंट ना लग जाए। देखिए, कैपेसिटर को ऐसे टच करेंगे, झन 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 कंपन हो रहा है, इसके अंदर कंपन कर रहा है, और दूर तक सुनाई भी दे रहा है, गन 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 गन। इसमें यही समस्या है दोस्तों। और वायर गर्म हो रहे हैं, जॉइंट बार बार जल जा रहे हैं। पानी तो आ गया, मोटर चालू है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मोटर हल्का कम पानी दे रही है, बाकी मोटर चालू है। ये देखिए, अभी इस तरह की जब शिकायत मोटर में आती है तो आपको वायर का देखिए जॉइंट चेक करना है। इसका जो वायर है कहीं पर शॉर्ट तो नहीं हो गया है। वही काम हम भी करते हैं। मोटर चालू है और चलते हैं। देखिए, वायर कुछ दूर तक गया है, 3 वायर हैं, और इसको वहाँ तक मोटर तक चेक करेंगे, कहीं इसका वायर सटा तो नहीं है। ऐसी शिकायत वायर सटा होने की वजह से ही आती है। वायर खूंटा पर लटका है, इसलिए हमने एक लकड़ी ले लिए हैं। यहाँ पर हमको ऐसा लग रहा है कि देखिए, एक वायर तो अलग है और 2 वायर, यहाँ पर दोनों वायरों का जॉइंट भी दिख रहा है। तो देखते हैं, शायद यहीं पर तो नहीं सटा है। ये देखिए, ये यहीं पर वायर सटा है। ये वायर हैं कौन? लाल वाले और पीले वाले वायर हैं। लाल पीले वायर की सटने की वजह से ऐसी दिक्कत ज़्यादा आती है। ये वैसे यदि दूसरा वायर सटेगा तो कहीं ना कहीं से तार जल जाएगा। ये देखिए, जॉइंट दोनों का इकट्ठा है, और यहीं पर टेप भी लगा है। टेप पिघल करके आपस में सट गए थे दोनों वायर। ये देखिए, केवल टेप नहीं सटा था दोस्तों, इसका वायर भी सट गया था। तो इस तरह से इस मोटर की समस्या का समाधान हो गया है। आगे चल के चेक किए तो सब बिल्कुल ओके है। यहीं पर वायर सटा था और कैपेसिटर गनगनाना अब बंद हो गया है। इस तरह से आपकी मोटर में कोई दिक्कत हो तो आप इस तरह से वायर सटे होने की चेकिंग ज़रूर कर लें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों।